जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरे साथ भी दोस्त खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आप भाइयों को लिए माशाल्लाह जोड़ी लेके आए। माशाल्लाह ये चेक कर सकते इनकी खूबसूरती हुस्न भी आप देख सकते हैं। एक शेर प्रिंट में माशाल्लाह, दूसरा ब्लैक पांडे में, वो भी चेक करवाऊंगा आपको। पहले नंबर पे ये शेरा बकरा देख सकते हैं, भारी भरकम बकरा माशाल्लाह, खूबसूरत बकरा। मेरा भी बड़ा वजन है बकरे के अंदर। ये चेक कर लें, ये देखें माशाल्लाह, ये देखें वज़न देखें, इसकी खूबसूरती देखें आप माशाल्लाह। ये होती है असल चीज़ है मेरा भाई। अगर इसी तरह के बच्चे चाहिए आपको इंशाल्लाह मिल जाएंगे। और पहले आप बकरे चेक करें, इसके हुस्न के बारे में बताता हूँ आपको। ये नस्ल कितने की बिकती है और कहाँ से मिलती है वो भी आपको बताऊँगा, और इनका कितना वज़न है, दांतों में क्या है वो भी समझाऊँगा इंशाल्लाह। ये चेक कर ले आपके सामने, वज़न देखें और इसकी खूबसूरती देखें बकरे की। दोनों खूबसूरत बिल्कुल नायाब हैं। अगर अपने कुर्बानी के लेना चाहते हैं इंशाल्लाह आपको मिल जाएंगे। मेरी लोकेशन डेरा गादी खान की, आप जब भी रब्ता करना चाहें आप रब्ता करें इंशाल्लाह। फार्म पे आना चाहते हैं, फार्म पे लाइव आके देखें इंशाल्लाह, ये दोनों आपको मिल जाएंगे। चला के दिखा रखते हैं, ये देखिए माशाल्लाह, ये जोड़ी चेक कर लें। बड़े खूबसूरत बकरे माशाल्लाह, हुस्न वाले और वज़न के अंदर आ रहे हैं। ये देखें आप चेक करें माशाल्लाह, बछड़े हैं माशाल्लाह, दोनों खूबसूरत बकरे और बछड़े। वज़न है, बड़ा वज़न है इनका, और माशाल्लाह चीज़ें भी एक नंबर क्वालिटी की हैं। ये देख सकते हैं माशाल्लाह, बकरे आपको चेक करवाता हूँ दोनों, और इनकी कीमत भी इंशाल्लाह मुनासिब बताऊँगा जो भी कॉल करेगा मुझे। और दोनों आपको चला फिरा के दिखाता हूँ, और इनका कितना कितना वज़न है और माशाल्लाह से क्या खाते हैं ये भी आपको बताता हूँ। ये देखिए माशाल्लाह, ये जोड़ी देख सकते हैं मेरा भी। ये देखें आप चेक करें मेरा भी, दो बकरे ये हैं माशाल्लाह से। ये चेक कर लें, अबलक प्रिंट में माशाल्लाह खूबसूरत प्रिंट है। और जिस तो भाई ने अपनी कुर्बानी के लेना चाहते हैं ना, ये आपको इंशाल्लाह मिल जाएंगे। वज़न वेट देखें, और मालिक सामने ठहरा इससे पूछेंगे वज़न कितना है और दांतों में क्या है और कितने के। ये इंशाल्लाह जो भी रेट होगा वो कॉल बता दूंगा। बाकी वज़न पूछते हैं इस बकरों को क्या खिलाता है जो इतना वज़न करते हैं। अस्सलाम वालेकुम भाईजान। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है भाईजान? ठीक ठाक भाईजान, ये जोड़ी जो है ना, इनका कितना वज़न है? तकरीबन एक बकरे का 175-80 किलो वजन, एक बकरे का। एक बकरे का। दांतों में क्या है ये? दांतों में 4 दांत हैं, दोनों 4 दांत के दोनों बकरे माशाल्लाह। हैं। अच्छा, ज़रा ये बताएं, आपने बच्चे लेके पाले थे कि बड़े लेके पाले थे बकरे? नहीं, हमने बच्चे लेके पाले थे। कितने महीने के थे? तकरीबन 6-7 महीने के। 6-7 महीने के माशाल्लाह। 2 साल हमने इन्हें पाला। 2 साल खिदमत की है इनकी माशाल्लाह। और ये खुराक में क्या खाते हैं? खुराक में गंदम खाते हैं, दूध पीते हैं, सही है, और ये जो होता है घास, सही हो गया मशीन वगैरह माशाल्लाह। और इसके अलावा चना वगैरह ये भी खिलाते हैं? वो नहीं खाते। ये नहीं खिलाते नहीं, ये हैं माशाल्लाह। गंदम खाते हैं। ये हाथ की पले किए हैं या ये खुद खाते हैं? नहीं, ये खुद खाते हैं। खुद खाते हैं माशाल्लाह से। ये देखिए आप इनका वज़न देखें माशाल्लाह, बड़े भारे बकरे हैं माशाल्लाह। दोनों इनको आगे न दे, फिर वो दूसरा तीसरा वाला चेक करवाएं। ये देखें माशाल्लाह, सुभान अल्लाह जी। कलर देखें, इनकी खूबसूरती देखें माशाल्लाह। ज़रूर आपने कमेंट्स में पढ़ना है मेरा भाई। इसी तरह के जितनी तादाद में बकरे आपको चाहिए इंशाल्लाह मिल जाएंगे। और इसका कितना वज़न है भाईजान? इसका 200 किलो होती है। 200 किलो माशाल्लाह, भारी भरकम माशाल्लाह बकरा। ये देखें बड़ा बकरा, और मक्की चीने में माशाल्लाह से आ रहा है। और दांतों में ये क्या है? 6 दांत का है माशाल्लाह से। ये देखें आप, ये भी इनके साथ का है या इनको अलग खुराक देते हैं? भाई है माशाल्लाह। ये देखें, ये मेरा भी कहने का मकसद ये है कि आप भाई भी पाल सकते हैं। मेहनत करना, मेहनत तो वैसे आप जो भी जानवर लेंगे ना, मेहनत तो करेंगे, मेहनत करेंगे तो तभी तो अल्लाह पाक आपको रिज़्क देगा ना। बाकी ये देखें भारी भरकम बकरा माशाल्लाह। बड़े बकरे आपको दिखाएं, हैवी वेट बकरे, ये सिर्फ भाइयों के लिए। बाकी मेरे पास और भी ठहरे हैं, राजनपुरी में ठहरे, वो भी आपको इंशाल्लाह चेक करवाता हूँ। लेकिन इसी तरह की चीज़ें अल्हम्दुलिल्लाह जितने भी चाहिए जानवर आप ज़रूर फार्म पे विज़िट करें, इंशाल्लाह आपको मिल जाएंगे। ज़रा चला के दिखाएं ज़रा इनको, ये देखें माशाल्लाह। मेरा भी आपको भी पता चले कि यार वाह क्या चीज़ है माशाल्लाह। ये देख सकते हैं आप, मेरा कॉन्टैक्ट नंबर पे आप रब्ता कर सकते हैं इंशाल्लाह। जोड़ी चाहिए, 3 चाहिए, 4 चाहिए, वो भी मिल जाएंगे आपको। और राजनपुरी भी भाई आपको दिखाता है। ये देखें आप माशाल्लाह ये भी दिखा दें, और दूसरा भी लेके आए। जोड़ी राजनपुरी की भी है, भारी भरकम माशाल्लाह से। ये भी आपको दिखाते हैं। ये देखिए इस भाई की मेहनत देखें आप अल्हम्दुलिल्लाह से। और पूछते कितने साल से ये मेहनत कर रहे हैं माशाल्लाह, कारोबार कर रहे हैं। मेरा भाई कितने साल से कारोबार कर रहे हैं आप? हम तकरीबन
अपने माँ बाप से जब से समाज में आए हैं उस दिन से करें। माशाल्लाह माशाल्लाह। उम्र कितनी है आपकी? हम की होगी 18 साल। 18 साल, तकरीबन 8-9 साल तो हो चुके होंगे आपको इस काम में। 8-9 साल भाई को हो चुके होंगे माशाल्लाह। भारी भरकम बकरे ये देखें आप। मेरा भी हर बंदा शौक कर सकता है, अपने घर के अंदर रखने चाहते हैं आप माशाल्लाह। ये तो देखें आप, देखें आप भी जोड़ी जोड़ी करके निकालते होंगे, खूबसूरत निकालते होंगे बकरे। आप लोग में से काफ़ी शौकीन भाई होंगे मेरे जो पालना चाहते होंगे जानवर। ये उनका हर बंदे का शौक़ है कि हम भी पालें, वो डबल वज़न भी करें बकरे। आप भी पाल सकते हैं, आप लाजमी मेरा भाई फार्म पे विज़िट करें। आपको भी इसी तरह की बकरियाँ चाहिए, बकरे चाहिए, इंशाल्लाह मिल जाएंगे। छाती देखिए, वज़न देखिए, इनका क्या वज़न है दोनों का? इनका हो जाएगा 200 किलो। 200 किलो माशाल्लाह, 200 किलो एक का माशाल्लाह। सुभान अल्लाह जी। आने दें, आगे आने दें, आगे आने दें माशाल्लाह। 4 दांत ये भी 4 है, वो ये 6 दांत, वो वाला 6 दांत है, ये वाला वो 4 दांत है। ये देखें माशाल्लाह, बड़े वज़न के बकरे हैं। ये भी 4 दांत है माशाल्लाह। वज़न वेट भी आप देखिए मेरा भाई। ये होती है खूबसूरती और ये होते हैं नस्ल माशाल्लाह। भारी भरकम बकरे आपको इसी तरह के चाहिए, जितनी भी चाहिए आप रब्ता कर सकते हैं। तो सारे बकरे आने दे रहा इधर ही। ये देखें माशाल्लाह, ये लाट टहरी है। और जिस तो भाई को भी चाहिए जानवर, जितने भी चाहिए इंशाल्लाह आपको मिल जाएंगे। हमसे रब्ता कर सकते हैं। मेरा रब्ता नंबर 0346 47 13 178। आप इस नंबर पर रब्ता कर सकते हैं, इंशाल्लाह ये आपको बकरे मिल जाएंगे। इनमें से 1-2 पसंद हैं वो भी बता सकते हैं। लाट की लाट लेने चाहते हैं वो भी बता सकते हैं इंशाल्लाह से। ये देख सकते हैं माशाल्लाह। आप मुझे बता सकते हैं आपको कितने बकरे चाहिए इनमें से माशाल्लाह। ये देख सकते हैं आप। अल्लाह पाक इसकी मेहनत रंगला है माशाल्लाह से। बकरे वज़नदार और ख़ूबसूरत बकरे हैं। इंशाल्लाह जितना हो सकेगा कीमत में भी डिस्काउंट दूंगा इंशाल्लाह। मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मेरे चैनल को और मेरे यूट्यूब चैनल को और फेसबुक पेज को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।